दोस्तों आपका ऑडियो एम्पलीफायर में 3055 ट्रांजिस्टर वाला एम्पलीफायर लगा हुआ है और उसमें नॉइस आ रहा है, ची ची हमिंग टाइप का, अलग टाइप का, जो अच्छा नहीं लग रहा है, उसको आपको हटाना है। तो कैसे हटेगा? देखिए दोस्तों, आपका इसमें ना 7805 लगा हुआ है। यहाँ से आप लोग देखेंगे तो यहाँ से आप ब्लूटूथ किट को सप्लाई दिए तो मान लो उसमें नॉइस आना है, आएगा ही आएगा नॉइस। मैं बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा इसमें ना में से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है नॉइस के लिए। तो इसी सप्लाई का यूज़ करके आप बनाएंगे ब्लूटूथ के लिए सप्लाई, तो नॉइस आना ही है। तो क्या करें दोस्तों हम लोग? तो मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, अलग से एक मोबाइल चार्जर ले लेना है। ये वाला मोबाइल चार्जर देख सकते हैं आप लोग, देखेंगे तो 5 वोल्ट, इसको दिखा रहा हूँ आप लोगों को, अच्छे से दिखाऊंगा। 5 वोल्ट 2 एम्पियर का है, 2 एम्पियर से 1 एम्पियर के बीच में आप लोग इसको ब्लूटूथ को इससे सप्लाई दो। 100% जो भी आपका नॉइस है हट जाएगा। नहीं आएगा तो आप कमेंट जरूर कीजिए, आपके लिए अलग से वीडियो मैं फुल वीडियो बना दूंगा।